Handing this session over to you, sir. Welcome, boys and girls, to this session. You've just heard our panelists being described. They're an extremely eminent panel, represent all facets of Indian cinema as we know it today. In fact, they have been representing Indian cinema for the last 3 to 4 decades. And it would be a great honor and pleasure to all of us to hear their perspectives on this particular topic. The changing face of Indian cinema. The first question which comes to mind really is that, is cinema really changing? Has Indian cinema really changed? Because what we see today are probably rehashed versions of the 80s. When you see a Rohit Shetty or Houseful 4 films, you can't help but wonder if they are kind of a rehash of the Angry Young Man, which Prakash Mehra introduced, as well as the Manmohan Desai potboilers of yesteryear. And when we talk about this parallel cinema, which we have been for several years, what you see today are the Rajkumar Rao and Ayushman Khurana starred films. The question which comes again is that this is the kind of stuff which a Basu Chatterjee or a Hrishikesh Mukherjee has been doing in the past. So are we looking at this as the new cinema, or whether it is basically a rehash of what has been happening in the 80s, and they're just emulating and packaging them in a different box. Now, this is an insight which our three wonderful panelists will give us. I'm sure they'll be able to talk to you about various forms of cinema, their content, and the importance of technology, which has now been a part of present-day cinema. So has it just technologically advanced, or has there really been, and when I'm saying technology advanced, it means that you've probably got also more platforms in which to exhibit your work. So these are questions which I'm sure come to mind from all of you, and I'm sure you have a lot of other questions to ask our panelists as well. So what we will do is, we will begin this session by each of the panelists speaking to you about their perspectives. Once we've heard each of these panelists, then we will throw the question answer session to the house. Is that correct? All right. Now, Avijit is almost like a veritable historian, to so to say, about Indian cinema. He's written several books on cinema, various aspects of cinema. So in that sense, for the last 35 years, he's been chronologically kind of establishing his work on cinema. So I think he would be the best choice to speak first and give you all a perspective of what he thinks about this subject. So over to you, Avijit. Thank you, Khurana Sahab. You see, the subject is changing face of Indian cinema. Now, change is, in anything in society is happening all the time. And cinema is a very small subset of society. So if society is changing, cinema is changing. Change is essentially driven by two things in our lives. One is ideology, and the second is technology.
cinema mein, technology plays a huge role in bringing about the changes. See, if you see Indian cinema, it has a 100-year-plus history. So one big change came in 1931, jab Aala Mara film aayi, which was, jab uske pehle film mein bolti nahi thi. 1931 mein Aala Mara aayi, pehli film jisne bolna shuru kiya. Aur uska advertisement ye hua tha, ki 78 murda insaan zinda ho gaye. Unko bolte suniye, Aala Mara dekhiye. So ye uska advertisement tha. तो एक वो बहुत बड़ा चेंज आया. उसके बाद आता है कलर. तब तक दुनिया जो थी वो हम ब्लैक एंड वाइट में देखते थे. उसके बाद कलर जब आया तो हमने पूरा जो एक रंगीनियत है उसको हमने फिल्म में उसको दिखाने की कोशिश की, जिससे फिर जो हमारे आउटडोर लोकेशंस थे उसका इंपॉर्टेंस बढ़ गया. उसके बाद हम बाहर जाकर शूटिंग करने लगे, कश्मीर की शूटिंग करने लगे, अच्छे अच्छे जगह विदेशों की शूटिंग करने लगे. उससे भी बहुत बड़ा चेंज आया. इसके आने से पहले एक और भी चेंज आया, जो हमारे स्टूडियो सिस्टम्स थे पहले, जैसे हॉलीवुड में होता है वैसे इंडिया में भी स्टूडियो सिस्टम्स थे, वो खत्म हुआ. उसके बाद एक ऑलमोस्ट इसको हम इंडिपेंडेंट सिनेमा ही एक तरह से कह सकते हैं, वो शुरू हुआ जिसमें स्टार सिस्टम्स थे. फिर 70s में एक बहुत बड़ा सा मूवमेंट आया हमारे देश में जिसको हम पैरेलल सिनेमा की मूवमेंट कहते हैं. वो भी एक तरह का चेंज लाया, जो कि एक अलग नज़रिए से फिल्म देखने का और फिल्म बनाने का. लेकिन जो सबसे बड़ा चेंज जिसको हम आज देख रहे हैं ना 2019 में, इसका जो अगर हम उसकी शुरुआत कहें तो वो 1980s में शुरू हुई है. वही हमारा इस सेशन में मुझे लगता है उसका रूट्स जो है 1980s में है. क्योंकि 1980s में पहली बार जिसको हम कहते हैं ना इंडिविजुअलाइजेशन ऑफ एंटरटेनमेंट, वो पहली बार होता है. 1980s के पहले सिनेमा को हम सिनेमा हॉल में जाके देखते थे. तो सिनेमा जो था एक सोशल ओकेजन था जिसमें लोग मिलते थे, एक दूसरे से ये होता था. लेकिन पहली बार ये संभावना, द पॉसिबिलिटी दैट वी कैन वॉच सिनेमा इन एट होम, ये शुरू हुआ जब VHS टेप्स आने शुरू हुए. और ये दो तरह से फिल्म इंडस्ट्री को अफेक्ट करता. एक तो सोसाइटी को अफेक्ट करता है क्योंकि लोग घर में फिल्में देखने लगे, और सिनेमा को अफेक्ट करता है क्योंकि ये जो चीज़ शुरू हुआ ये पायरेसी लाता है. क्योंकि दिस वॉज नॉट समथिंग दैट वॉज डन बाई द फिल्म इंडस्ट्री इटसेल्फ, इट वॉज फोर्स्ड अपॉन द फिल्म इंडस्ट्री. क्योंकि पायरेट्स बनाते थे जो प्रोड्यूसर्स को पैसे नहीं देते थे, वो चोरी करके बनाते थे और उससे लोग देखने लगे फिल्म. तो इस तरह से शुरू हुआ. अभी अगर हम नेटफ्लिक्स का देखें तो ये भी एक उस तरह से ना वो इंडिविजुअलाइजेशन हो रहा है सिनेमा का नेटफ्लिक्स का. नेटफ्लिक्स ने क्या किया है, जिस तरह से VHS ने एक दूसरी तरह से, अभी जैसे सिनेमा हॉल थिएटर है, सिनेमा हॉल इज एन इंटरमीडियरी बिटवीन द प्रोड्यूसर एक्टर, वो एक है, और एंड द ऑडियंस. VHS ने भी इसको एक तरह से, ये जो वीडियोज हम कहते हैं वीडियो VCD DVD, ये बाद में धीरे धीरे जब प्रोग्रेस हुआ उसके वो आया वो हुआ. और अब नेटफ्लिक्स भी जो है वो एक दूसरे तरह से आपको डायरेक्ट फिल्म दिखा रहा है घर पर. तो ये इससे भी, ये सारे जो टेक्नोलॉजिकल चेंजेस हैं इससे जो सिनेमा बन रहा है, द कॉन्टेंट that itself is being impacted, because finally you make cinema for the audience that watches it. Aur abhi kya ho raha hai ki Netflix jis tarah se VCD ke sath hua tha, VHS ke sath hua tha, ki abhi Netflix ke sath ho raha hai, that with Netflix it is possible for you to bypass the lower class. You know, you can just address yourself to the audience which is watching Netflix, which is essentially a middle class or upper middle class kind of audience. तो ये एक बहुत बड़ा फर्क पड़ा. एक और भी चीज़ से बहुत बड़ा फर्क पड़ा है हमारे सिनेमा के कंटेंट का जो 90s में आया, वो था द बर्थ ऑफ द मल्टीप्लेक्सेस. इसी मल्टीप्लेक्सेस जो आप जब आए तो इसके पहले जो सिनेमा हॉल्स थे ना, हम सिंगल स्क्रीन बड़े बड़े थिएटर्स में देखते थे, उसमें जो टिकट के दाम होते थे, जो फ्रंट स्टॉल का टिकट होता था वो 1 या 2 रुपए का होता था, मिडिल स्टॉल का टिकट 3 रुपए का होता था, बालकनी का 6 रुपए का होता था. तो ये जो एक जो नंबर होते थे सीट्स, वो मिडिल जो लोअर क्लास के थे उनके बड़े बड़े उनके बहुत सारे लोग देख सकते थे फिल्म. जो अपर क्लास और लोअर क्लास का जो डिफरेंस था वो बहुत ज़्यादा स्टार्क नहीं था. सो फिल्म्स के जो कंटेंट थे जो थे ना, दैट वॉज एसेंशियली बींग डिसाइडेड बाय द क्लासेस.
तो ये जो हमारे सिनेमा है ना वो जो जो उस समय जो हमारा एंटरटेनिंग सिनेमा था जो एंटरटेनमेंट था वो एक थाली का सिस्टम था वेर यू हैड अ बिट ऑफ कॉमेडी सब चीज थोड़ा थोड़ा दिया जाता था विथ द कमिंग ऑफ द मल्टीप्लेक्सेस हमने क्या किया टिकट को पहले 100 रुपये किए अभी तो 500 के भी टिकट हो गए हैं दैट अलाउड द प्रोड्यूसर और जो फिल्म बना रहे थे टू बाईपास द मासेस यू कुड मेक फिल्म्स ओनली फॉर द मिडिल क्लास हु इज योर मेन कंज्यूमर तो आप पुरानी फिल्में देख लो उसमें वो सब चीज़ें जो हम देखते थे ना जैसे कि आप देख लो आपने लास्ट फिल्म में कब एक राखी वाला गाना सुना है भैया मेरे राखी के बंधन को निभा रहे ये फिल्म से गायब हो गया भजन ये फिल्मों से गायब हो गया डुएट्स ये कम हो गए हैं बैकग्राउंड में पीछे गाने वाला जो साधु था वो फिल्म से गायब हो गया जो हमारी माएँ हैं फिल्मों में वो जवान हो गई हैं माएँ जो हैं उनकी उनके जो बाल हैं वो काले हो गए हैं पहले निरूपा राय वाली माँ और अंजना मुमताज वाली माँ में एक फर्क है आज तो हम ऐसी फिल्में बनाते हैं जिसमें नैनीताल दिखा रहे हैं नैनीताल है लेकिन नैनीताल को दिखा नहीं रहे निकल नैनीताल की शूटिंग न्यूजीलैंड में हो रही है सो इट इज ऑलमोस्ट एज इफ वी आर अशेम्ड ऑफ आवर ओन लैंडस्केप एज मिस्टर मणिकॉल वंस टोल्ड अस तो ये सिचुएशन है हमारे साथ तो ये सारे जो परिवर्तन हो रहे हैं हमारे सिनेमा में ये लार्जर जो इकोनॉमी है पोस्ट 1991 का इकोनॉमी उससे भी कई चीज़ें लिंक्ड हैं और साथ साथ टेक्नोलॉजी इतना फास्ट डेवलप कर रहा है उससे ये सब लिंक्ड है और जैसे खुराना साहब कह रहे थे कि क्या सचमुच चीज़ें बदल रही हैं या लग रहा है ऐसे बदल रही हैं भाई कबीर सिंह जो है आज भी लड़की का जबरदस्ती पीछा कर रहा है और वो फिल्म सुपरहिट हो रही है और 25 साल पहले शाहरुख खान ने क्या कहा था तू हां कर या ना कर तू है मेरी किरण ये वही बात है कि लड़की की राजी जरूरी नहीं है ये वही बात है जो शाहरुख खान ने पहले कहा था वो भी अभी भी वही चल रहा है डर की और अभी में तो ये जो हमें कई बार ऐसा लगता है कि चेंज हुआ है पर चेंज सतही होता है इट इज जस्ट एट द सर्फेस सो यही मैं कहना चाहूंगा कि अभी एक अजीब सा मंथन चल रहा है वेयर नोबडी रियली हैज द आंसर्स बिकॉज वी आर इन अ सिचुएशन ऑफ अ फ्यूरियस फ्लक्स बट वी आर इन इंटरेस्टिंग टाइम्स एंड हाउ द एंड नोबडी नोज द शेप ऑफ द फ्यूचर विल इंक्लूडिंग द पीपल हु आर डूइंग नेटफ्लिक्स यू नो बिकॉज दे हैव क्रिएटेड अ मॉडल द पीपल आर इन्वेस्टिंग बिलियंस ऑफ डॉलर्स इन नेटफ्लिक्स बट नेटफ्लिक्स डज नॉट रियली नो हाउ इट विल गेट द मनी बैक What they have done is played the role of disruptors. जिससे film industry थरथरा गई है cinema hall वाले थरथरा के कांप रहे हैं because they don't know what they will do. But finally इससे क्या निकलेगा that picture is very hazy right now. जी Thank you Avijit for your insight. है और उसका कोई अभी we have no clue as to whether अमृत निकलेगा या that poison will continue in our system. I would now like to ask Susmita to give her version from the actor's perspective. Hello everyone. Hi. So I started my career in 1983, so it's almost 36 years now. And I started with a parallel cinema film called Ye Wo Manzil To Nahi, which was directed by Sudhir Mishra, so 83. So that kind of cinema, which was accepting the landscape, embracing the landscape, as Avijit said, that today is a denial of landscape, na? Us zamane mein jo real tha, jo political situation tha, usko dikhaya gaya. Uske baad to meri journey aisi hui ki beech-beech pe maine television bhi kiya, wo bhi ek reflection of samaj tha. Ke jahan pe ladies, grandmothers 40 ki thi, aur mothers 35 ki thi, aur heroine 18 ki thi. To wo ek एवरीथिंग वॉज रिफ्लेक्टेड जो समाज में था वो टेलीविजन में था वो फिल्मों में था उसके बाद आते आते लास्ट मेरी फिल्म थी ये शाहिद कपूर की फिल्म थी ये बत्ती गोल मीटर चालू अगेन वो रेलिवेंट सिनेमा की उस पर अगर देखा जाए कि भाई इलेक्ट्रिसिटी प्रॉब्लम थी तो उसको लिया गया
पर rightly put इतना flux है कि लोगों को directors को समझ में नहीं आता कि हम तो सारे models follow कर रहे हैं, formulas follow कर रहे हैं, फिर भी हम क्यों नहीं जीत पा रहे? जैसे बत्ती गुल बिल्कुल गुल हो गई, किसी ने नहीं देखा शायद, या देखा तो enjoy भी नहीं किया, क्योंकि वो ना कोशिश की, देखिए आपने कोशिश की कि ये parameters से चले तो ये film hit हो जाएगी, पर नहीं हो रही. तो किसी को समझ में ही नहीं आ रहा, क्योंकि समाज में इतना कुछ आ गया है, जैसे कि आप बता रहे हैं Netflix से लेके एक सलमान खान की फिल्म को लेके, और फिर अभी की जो फिल्म है अंधाधुन या स्त्री या जो भी मसान जो फिल्में चल रही, तो हम लोग एक भयंकर फ्लक्स में चल रहे हैं. और मेरे जीवन में भी बिल्कुल यही हुआ कि जहाँ से मैंने शुरू किया, फिर मैंने गोलमाल जैसी फिल्में की जो बिल्कुल एक क्या बोलते हैं ये सब तो फॉर्मूला फिल्म्स हैं, हिट फिल्म्स हैं, और अभी भी उसकी फ्रेंचाइज चल रही है, और दोस्ताना जैसी फिल्म भी की, और बाकी रियल सिनेमा भी किया. तो मेरी जर्नी जो रही है एक एक नाव जैसी, जैसा जैसा चलता गया मैं चलती गई, है ना, वो एक एक समाज में जैसे जैसे चेंजेस आते गए हम वो कर रहे हैं. पर हाँ, पिछले कुछ 4 सालों से मेरी जो पर्सनल, मेरे और मेरे हस्बैंड की एक कंपनी है, जो हम लोगों ने खजुराहो में एक इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल शुरू किया. और उसका मतलब यह था कि जैसे बुंदेलखंड में, जैसे समाज में जहाँ पे पिक्चर हॉल भी नहीं है, वहाँ पे हम लोगों ने टपरा टॉकीज बनाए और अच्छे सिनेमा दिखाने की कोशिश की. अच्छे सिनेमा कैसा, मतलब जो कम्युनिटी व्यूइंग वापस लेके आए, फ्री में दिखाए. तो वहाँ की औरतें घूंघटधारी होती हैं, बुंदेलखंड की औरतें, आदमी लोगों, किसान, जवान, जो मार्जिनलाइज रहे, जिनको ज़्यादा सोसाइटी में हम लोग पैसे देके या तो सिनेमा खरीदेंगे, पीवीआर तो दूर, हॉल्स भी नहीं होते वहाँ पे. तो हमने ये कोशिश की, और मैं इसलिए आपको बता रही हूँ इस कोशिश के बारे में कि वो कम्युनिटी व्यूइंग वापस आई. ऐसे टपरे बनाए बट अच्छी ब्लू रे, अच्छे टेक्नोलॉजी से हम लोगों ने अच्छी फिल्में दिखाई. तो एक टपरा टॉकीज औरतों के लिए, एक टपरा टॉकीज जवानों के लिए, एक टपरा टॉकीज किसानों के लिए, और उनको इंटीग्रेट करने की कोशिश की समाज में. और उनको हमें, हमने उनको सराहा, उनको हमने इज्जत दी, और एक कम्युनिटी, सब साथ खा रहे हैं, चने खा रहे हैं, बच्चे खेल रहे हैं, बाहर जा रहे हैं, वापस आ रहे हैं, पिक्चर देख रहे हैं. तो एक पिक्चर थी, थोड़ी सी मतलब कागज़ की कश्ती फिल्म थी, जगजीत उनकी लाइफ बाय एक, उनके ऊपर एक फिल्म थी. तो वहाँ के लोग को समझ में नहीं आई, तो हमने बंद करके चक दे इंडिया दिखाया, वापस आ गए लोग. फिर थोड़ी देर के बाद हमने फिर वो फिल्म दिखाई, जब तक वॉर सेटल हो गए, फिर काफ़ी लोग बच के रुके. तो हम लोग को इस तरह से ट्वीक करना पड़ा, कमर्शियल दिखा के लोगों की टेस्ट बढ़ाने की कोशिश की सिनेमा के थ्रू. तो कहने का मतलब ये है कि सिनेमा एक कम्युनिटी व्यूइंग है, और ये जो चेंजेस हम देख रहे हैं तब से लेके आज तक, बहुत इंटरेस्टिंग रहा मेरे लिए, क्योंकि मैंने सुभाष गाई के साथ खलनायक में भी रोल किया और आज के दौर में भी हूँ. तो बहुत कुछ चेंजेस दिख रहे हैं, पर मेन चीज़ है कि इट रिफ्लेक्ट सोसाइटी. आप जो है वो पिक्चर है, पिक्चर जो है आप है. तो एक ये बहुत बड़ा नाता है, और ये बहुत ही खूबसूरत नाता है, क्योंकि इसको लेके समाज में भी बहुत कुछ चेंजेस हो सकता है और बहुत बदलाव आ सकता है. और जैसे कि आप बता रहे हैं नेटफ्लिक्स वगैरह बड़ा अर्बन अपर क्लास का थोड़ा है, वो भी हिल रहा है, और ये मंथन बहुत ज़रूरी है, हिलना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आप जैसे यंग लोग बैठे हैं, आप सिनेमा के बारे में, आप थी तो है कल, यू आर टुमारो, सो वॉट यू थिंक, फील, एनालाइज एंड ब्रिंग to the next generation is important. So that's what I'd like to say. Thank you. I might just want to ask you one question. Purely from an actor's perspective, you've been around for almost 3 to 4 decades. Have you? What kind of changes have you seen personally? Probably from the ease of performance to how technology has evolved, and are conditions in the industry better, or or have they still remained the same? In our times, which is like 30-35 years ago, I remember if I worked with the Kader Khan saab or Mithunda, they had very specific timings. So they came with 9-to-6 shifts hoti thi, और वो आते थे वक्त से, पर चाय वाय पीते थे, काम करते थे, और 6 बजे मूछ, दाढ़ी मूछ जो भी है निकल जाते थे, है ना. तो एक तो टाइमिंग वॉज अ वेरी थिंग, द शिफ्ट. अब उसके बाद जो शिफ्ट्स टेलीविजन ने बदला, वो आज भी मैं देख रही हूँ फिल्म्स में, पीपल आर वर्किंग 12-14 आवर्स. आई वॉज वर्किंग इन दोस्ताना विद प्रियंका, शी वॉज नॉट वेल,
But she worked for 14 hours. मैं थोड़ी किन-किन कर रही थी कि भाई ये तो आप लोग टेलीविजन वाला कर रहे हो सिस्टम. But she waited for 14 hours, 15 hours. So this generation is driven by passion. Whoever I worked with, they are mad people. They are, हमारे उस टाइम पे मुझे लगता है काम होता था undoubtedly all अमिताभ सर everybody worked hard everybody but इतना information नहीं था ना इतना internet नहीं था. आज बच्चे सारा आप कहाँ कहाँ से शायद वगैरह all time they are watching movies they are watching कि west में क्या हो रहा है कौन सी picture Cuban films festivals कितने आ रहे हैं Czech films तो इतना knowledge है लोगों को तो acting भी उससे बदल जाती है. अब हम जब करते कहते अरे यार आपकी तो ओवर एक्टिंग हो रही क्योंकि उस टाइम पे थोड़ी एक्सप्रेसिव था आप जा रहे हैं आइए आइए आज कहते हैं आइए ना क्यों जा रहे हैं. तो इट्स अ चेंजिंग फेस ऑफ द काइंड ऑफ इन्फ्लुएंसेस दैट आर हैपनिंग. आप जब उस तरह की फिल्में देख रहे हैं तो फिल्म मेकर्स भी थोड़ा थोड़ा उस तरह के अंडरस्टेटेड चल रहा है. नेटफ्लिक्स वगैरह अंडरस्टेटेड है. आज के जो एक्टर्स है कोई आप जैसे आयुष्मान खुराना की बात करें राजकुमार राव कोई उनका ओवर कोई ऐसा ऐसा नहीं होता सरप्राइज में पता भी नहीं चलता सरप्राइज है. नेचुरल स्कूल ऑफ एक्टिंग बिकॉज इन्फ्लुएंसेस आते हैं. सो अबाउट टाइमिंग अच्छा एक जमाना ये भी था कि जब लोग दे वर ड्रिवन बाय मनी. आई हैव हर्ड स्टोरीज व्हेन पीपल सेड दैट सेट पे नहीं जाते बिग एक्टर्स जब तक घर पे पैसे नहीं आए. आजकल मैं क्योंकि नाम नहीं ले रही हूँ क्योंकि इट्स नॉट करेक्ट बट आई नो ऑफ दिस वेरी वेरी सीनियर स्टार टुडे वेरी वेरी सीनियर स्टार ओके ओके सो आई टेक हिज नेम शाहरुख खान इन किंग अंकल. आई बिलीव ही डिडंट चार्ज गुड्डू जी राकेश रोशन जी वेरी लिटली चार्ज बिकॉज ही सेड आई वांट द वर्क आई वांट विजिबिलिटी आई वांट टू बी सीन. सी देयर वाज अ टाइम व्हेन पीपल सेड तुम पैसे सेट पे लाओ घर पे लाओ तो हम एक्टिंग करेंगे. आजकल पीपल से आई वांट द वर्क एंड आजकल बिल्कुल आजकल मतलब ये जो दे आर गेटिंग इन क्रॉड्स बट दे आर नॉट ड्रिवन बाय मनी. जैसे हमारे टेलीविजन में एक्टर्स इफ आई कैन जस्ट मेंशन टेलीविजन बिकम द EMI जनरेशन ना कि भाई पर डे इतना पैसा मिल रहा है लाख दो लाख पर डे मिल रहा है तो दे आर नोन बाय द साइज ऑफ देयर हाउसेज एंड देयर कार्स. भाई जितनी बड़ी गाड़ी उतना बड़ा स्टार जितनी और फिर शो खत्म हो जाता है फिर आपकी गाड़ी चली जाती है क्योंकि बैंक ले जाता है. तो एक अजीब सी वो एक डरावना सिचुएशन आ गया था बीच में जो अभी लोगों को लग रहा है कि कम हो रहा है. तो टुडेज पीपल आर नॉट ड्रिवन बाय मनी मनी फॉलोज देम क्योंकि देव गॉट द प्रिंसिपल्स इन द राइट प्लेस. हम लोग एंटरटेनर्स हैं ना आयरन एंड स्टील बिजनेस वाले तो है नहीं कि पैसे देखे अच्छा काम करे लोग प्यार करें लोग हमें उसका रिजल्ट है कि भाई आपको आप सेलिब्रिटी क्या होता है जिसकी लाइफ जिसका काम सेलिब्रेट किया जाता है. कौन सेलिब्रेट करता है पब्लिक करती है. अगर पब्लिक को अपना काम अच्छा लगे तो वो पैसे तो आएंगे ही पर पैसे पहले भाई पहले रखो कितने पैसे मैं काम करूंगा वो जमाना बदल रहा है. सो आई सी इन फ्रंट ऑफ माई ओन आईज एंड लास्टली जो मेरा खजुराहो इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल है जिसकी वजह से बुंदेलवुड आ गया है टॉलीवुड बॉलीवुड हॉलीवुड बुंदेलवुड. So people are changing, you know. Young children are making little films. काफ़ी ख़राब टेक्नोलॉजी है उनकी पर वो दिल से बना रहे हैं. क्या बना रहे हैं सोच बदल रही है. यू नो दे वॉन्ट टू इंटरैक्ट दे वॉन्ट टू लव दे वॉन्ट टू फील इन अ वेरी चेंजिंग वर्ल्ड. बहुत चीज़ें अब बहुत आपकी जनरेशन में बहुत कुछ हल्का हो गया है बहुत कुछ ज़्यादा हो गया. आप लोग ओवरवेलम हो रहे हैं ये करें ये करें. हमारे टाइम पे चॉइसेस कम थे बीए किया एमए किया कुछ भी किया. आप लोगों के पास इतनी चॉइसेस है तो इस चॉइस में एक सिनेमा भी एक बहुत बड़ा इसका महत्व रखता है. सो आई होप आई आंसर योर क्वेश्चन. थैंक यू. दैट वॉज रियली गुड सुष्मिता एंड लेसन फॉर यू किड्स एज वेल. All right, now let's get a completely different angle from Akash, who's been actor, writer, director, producer of television and films. So Susmita kind of gave her view of what television is, but let's hear the entire perspective from Akash. Thank you. I'd still like to keep the beginning a little cinema specific. Yeah. Because of my, since you're talking about the changing face, my evolution in the multiple roles that you've mentioned. So I think the landscape has been more than adequately covered by the historian and this greatly experienced, talented lady whom I've had the honor of working with in the past in many platforms.
including theater. However, but I think something within the landscape that I would like to address is the major variable that has been responsible for all the changes across the decades, including the introduction of sound, color, and so forth. And that is technology. So let's go back to where I began. I began as an actor in a first film, my first film called Kalyug, which was directed by, it was produced by Shashi Kapoor, directed by Shyam Benegal. Konika, not Bengal, huh? Benegal. And back to back, thanks to that film, I did films like Ardha Satya by Govind Nelani, Party by Govind Nelani, and a borderline parallel cinema film called Saransh by Mahesh Bhatt. So these four were typically what would represent parallel cinema in those times. And thanks to technology today, that has been sort of replicated in terms of the stories that are different, that need to be told, which represent society. But the key difference that technology has provided over that period is the economics. Those films barely broke even. Even though, of course, the multiplexes weren't there, there were single screens, and obviously because popular tastes are different, they found their place in the sun purely because they were made at a cost that was reasonable, the risks were lower, and they got their place in the sun. But these days, thanks to technology and what is known as the OTT platforms, which are clearly the over-the-top digital platforms, stories get to be told, multiple stories. I have a theory addressing all you people here. A film can be made by each one of you at zero cost. You all have cell phones, smartphones, mobile phones. Write a story, film it, find your talented actor collaborators in your colleagues and friends, put it on YouTube. You are a filmmaker at zero cost. So what technology has done is provide you with a huge spectrum, a range of economically viable projects, depending on how you want to mount it. Also what Susmita and the others said, that for me, the potboiler and the commercial film has always coexisted with what was termed, because it was a movement, called parallel cinema. So I have the historian here. Look at the golden age of cinema. For me, it was not Rajesh Khanna's 70s or Amitabh Bachchan's 80s. It was the cinema of Guru Dutt, Bimal Roy, and a very, very fine kind of formatting by Raj Kapoor, who made art cinema which turned commercial all the time. And a lot of, and I that's my personal view, there were a music director duo called Shankar Jaikishan. I don't know now this current, so I don't want to even go there. But what Raj Kapoor scored was commercialization through the form of music. But he had a device, and he was telling stories that people in the parallel cinema struggled to tell. So even in the 50s and the 60s and the early 70s, stories could be told in the way you wanted. And here I come to a very important point of conviction. There was a film called Hum Aapke Hain Kaun. So Saransh was a film that was produced by Rajshri Productions. The doyen was the great Tarachand Barjatia. And Suraj, part of the Barjatia family, wanted to make this film because he understood that milieu of the Marwadi wedding situation. And he made it. Putra Moh Hota Hai, so they said, chalo, paise lagao Suraj, aur picture bana do. Bana diya, Liberty, ek talkies hai wahan par, single screen, multiplex nahi aaya tha. Aur unhone wahan release kar di, 26 hafte ki booking li. Pehle 5 hafte mein, aaya hi nahi koi. Jo aaye, wo bole, kya hai, wedding video, jo aajkal aap log banate ho.
ये जो टिकटॉक इंस्टा में वेडिंग वीडियो है ना बॉलीवुड डांसिंग वो फिल्म थी वो और उसके बाद सडनली वर्ड गॉट अराउंड यही नागपुर के थे राम लक्ष्मण म्यूजिक डायरेक्टर कि ये तो कमाल की पिक्चर है क्यों कहानी थी इमोशन था ये लोग कनेक्ट करते थे उसके बाद जो नेक्स्ट 26 हफ्ते थे हाउसफुल गए और बुकिंग नहीं मिली थिएटर्स में जो मैं कौन कहने की कोशिश कर रहा हूँ वो ये है कि सूरज ने मुझे जब एक बार मिला था काफ़ी सालों के बाद और उसकी एक थियोरी है कि फिल्म वही बनानी चाहिए जिस पे आप 100% कन्विक्शन है आपको तो कहानी ये नहीं जैसे कहते हैं ना कि डायरेक्टर्स कंफ्यूज है बनाए क्या जो कहानी आपके करीब है दिल से लगी हुई है और पर्सनल स्टेटमेंट है जिसमें आप 100% बिलीव करते हैं ये नहीं कि प्रोड्यूसर के पैसे वापस आएंगे कि नहीं आप वो बनाइए नो वन नोज द आंसर एज द ग्रेट विलियम गोल्डमैन इन हॉलीवुड सेड इन दिस लाइन नोबडी नोज एनीथिंग एवरी फ्राइडे कैन बी डिजास्टर एंड आई एम नॉट सेइंग दिस इज अ फॉर्मूला फॉर सक्सेस बट क्लियरली देर आर मोर चांसेस इफ यू मेक समथिंग दैट यू हैव कन्विक्शन इन देन अदरवाइज तो ये तो रही एक जर्नी एक्टिंग का जो बेसिक क्राफ्ट है अगर आप वो डिफाइन कर लीजिए फ्रॉम कि भाई 36 एक्सप्रेशन है कौन सा वाला एक्सप्रेशन तू नंबर 40 ऐसा नंबर 60 आ ऊ सिमिलरली जो सुर होता है एक्टिंग का वो फिल्म पे निर्भर है अगर आप कार्स क्रैश हो रहे हैं और राजमटा ज़्यादा है रोहित शेट्टी हाई स्पीड में सब कर रहा है उसमें अगर एक्टर जो कैरेक्टर एक्टर है उसकी आवाज़ सुननी है तो वो आप ओवर एक्टिंग नहीं करोगे तो वो एडिटर काट देगा है ना और कहीं पर एक सटल स्कूल ऑफ एक्टिंग है जहाँ लगता है कि आर्ट इज वाकई इमिटेटिंग लाइफ एंड सिनेमा इज अ डायरेक्ट रेप्लिकेशन ऑफ आर्ट एंड देन यू गेट लूजर एक्टर्स लाइक मी हु आर नोन एज सटल एक्टर्स हु जस्ट बी द कैरेक्टर एंड नॉट वरी अबाउट एनीथिंग एल्स एक्टर एक माध्यम होता है डायरेक्टर और राइटर की कहानी प्रकट करने का और दर्शकों तक ले जाने के लिए तो वो स्कूल्स ऑफ एक्टिंग है लेकिन अगर माहिर हैं आप एक्टिंग में तो अगर मेरा जैसा भी कोई कहे कि यार रोहित शेट्टी का वो इस सीन है करेगा क्या तो मेरी भी अगर काबिलियत हो जैसे सुष्मिता की है वो सुर अपना बदल के ओवर एक्टिंग भी कर सकता है बिकॉज इट्स द कॉन्टेक्स्ट वन साइज कैनॉट फिट ऑल सो द बेटर द एक्टर द मोर ही कैन कस्टमाइज सो ये रिजिड होना कि मैं मेथड एक्टर हूं तो मैं अब ये तो करूंगा नहीं तो घर बैठो फिर मोटी बात हालांकि मैंने ऐसी बहुत कम पिक्चरें की है बट की है नहीं पर आकाश साहब हाँ सर मैं आपकी एक सीन की का यहाँ पे लोगों को याद दिलाना चाहता हूँ जो बहुत से लोगों ने शायद देखा हुआ है यहाँ पे सारांश की सारांश का एक सबसे अच्छा सीन है जो जब वो अनुपम खेर जाते हैं एंड वो बोलते हैं मैं अपने बेटे की अस्थि लेने आया हूँ एंड देन ही मीट्स एन ऑफिसर हु टर्न्स आउट टू बी एन एक्स स्टूडेंट एंड देन ही रिएक्ट्स उसमें एवरीबडी रिमेंबर्स अनुपम खेर सीन आई ऑल्सो रिमेंबर आकाश खुराना फॉर दैट सीन because the reason is this acting is easier when you are doing it yourself jab aap khud bol rahe ho tab it's easier but the more difficult thing is reacting aur ye dono ka jab sur hota hai actor matlab jo bol raha hai aur jo sun raha hai tab jo hai na wo emotions nikalti hain so we remember that scene as much because of the way he reacts inki aankhon mein ek taralta hai you know that liquidity of his eyes that brings out because you can sense that this is a man with a sense of empathy for the character that is a turning point of the movie so while somebody gets credit because you know he's supposedly you know the active performer you know the other guys doesn't get noticed so ye ek baat main kehna chahta tha iske bare mein लेकिन जो चेंजेस को मैप जिस तरह से कर रहे हैं सिनेमा के चेंजेस को मैप हम कर रहे हैं तो आई जस्ट वांटेड टू से वन थिंग कि जो फंडामेंटल चेंज जो हुआ है एक्टिंग या इसको लेके पहले एंड इट वाज बिकॉज ऑफ द वे वी सॉ सिनेमा अर्लियर वी बिलीव्ड इन द
acting of familiarity. Cinema was about familiarity. Jagdeep agar stage pe aa gaya ya Mahmood stage pe aa gaya, he doesn't have to say a dialogue, we will laugh. ये वो चीज था पहले. We know this is what he's going to do. अब प्रेम चोपड़ा आ गया, कुछ बदमाशी करेगा, that kind of a thing. लेकिन अभी जो है ना, we are more into specificities, and for that writers they should take a major character, because you know things have become far far more specific, far far more detailed, and you can see them. I'll just give you two examples. One example is a recent example of the way Surekha Sikri performed in Badhai Ho Badhai. अगर ये 20 साल पहले की फिल्म होती तो वो ठीक एक सास का या कोई इस तरह का रोल होता जो छोटा मोटा या कोई करके ऐसे निकल जाता. नाउ एंड इट्स 100 crore मूवी, शी इज द स्पाइन ऑफ दैट मूवी. शी ब्रिंग्स आउट यू नो ऑल हर बिटरनेस, यू नो हर डिसअपॉइंटमेंट दैट हर डॉटर इन लॉ इज नॉट द डॉटर इन लॉ शी वॉन्टेड, और ये उसके एक एक चीज में झलकता है. एंड यू नो दैट होल crankiness that we see in the film, it's the performance which is also, you know, it is also a credit to the writer ki usne kis tarah se detailing ki us role ka. Ya fir ab Vicky Donor ka wo scene yaad karo jisme Vicky ki mummy aur uski saas dono baith ke daru pi rahe hain. wo kamal ka scene isliye hai because it makes so much of a statement in the way Hindi cinema constructs, you know, woman characters, and the way India has started, you know, mainstream India has started accepting those kind of characters because the film has worked at the box office. So these are some of the things that I want to point out. Aur iske alawa ek cheez aur bhi main bolna chahunga ki you know what hamare samaj mein we you know yahan pe parents bhi baithe hain and kids are there, you know, technology has taken us to a place where parents really don't know what their kids are doing. In you know hum log ke samay mein gaane jo the wo sadkon pe bajte the, aap radio pe sunte the, aap tape recorder pe sunte the. Isme once hamare samay mein walkman aaya tha but it was not so popular. Now with the smartphone nobody, no parent knows what his child is listening to and watching. So this has created a sense of anxiety. Should I come back to this thing? Yeah so aur bolu तो फायरवर्क्स होने ऑलरेडी. अच्छा अब और क्या बोलना है यार, ट्रेन ऑफ थॉट. ओके कमिंग बैक टू टेक्नोलॉजी, लेट अस लुक एट अगेन स्पेसिफिक रोल्स. सो एज एन एक्टर व्हाट टेक्नोलॉजी हैज चेंज्ड इज एज फॉलोज. हमारे जमाने में, विच इज अ फेमस वे सीनियर सिटीजन स्टॉक, हमारे जमाने में फिल्म यूज टू बी शॉट ऑन रॉ स्टॉक सेल्यूलॉइड. उसकी कीमत होती थी 1,000 फुट का कोई 10,000 रुपया. तो जो प्रोड्यूसर डायरेक्टर कंबाइन होते थे, जो ब्रीफ होता था कि भैया जल्दी से जैसे ही शॉट मिलता है आगे चलो, नहीं तो रॉ स्टॉक खर्चा होता रहेगा. तो उसकी एक पर्सनल ट्रेजेडी ये है कि मैं कहता था कि भाई मैं तो एक दो टेक में शॉट दे देता हूँ, तो मेरे साथ तो फीस मत नेगोशिएट करो. वो किसी ने नहीं सोचा. लेकिन अब क्या हो गया हमारे जैसे एक्टर को, क्योंकि डिजिटल आ गया और उसकी कॉस्ट नहीं है कि मीडिया कार्ड डाला और शूट करते रहे, तो जो 2 और 5 टेक में काम होता था 50 में होता है. तो जो दिलीप कुमार स्कूल ऑफ एक्टिंग है उनको बड़ा सूट करता है कि बेस्ट टेक चुनते रहना. हम करते हैं 30th और 50th, और जो अगला एक्टर है जो ओम जी ने भी सीख लिया था थोड़ा सा कि अगले एक्टर को रिहर्स कर करके ड्राई कर दो, फिर कहो हम रेडी हैं. तो भाई रेडी हो तो हम तो सूख गए हैं. बहरहाल तो उस स्कूल के एक्टर को सूट करता है. हम जैसे तो कहते हैं 5 पे तो हमने दे दिया, आई हैव पीक्ड अर्ली, आई हैव फिनिश्ड. लेकिन डिजिटल है, वन मोर ऐसा करते. अच्छा पहले एक कैमरा होता था पलटी करके दूसरी तरफ रिवर्स साइकिल, अब कैम बी कैम सी मल्टी कैम सब तरफ से चल रही. एक ने कहा हल्का सा वो पर्दा हिला तो एक्टर मरा. तो ये तो एक्टर की स्थिति है, द प्लाइट ऑफ एक्टर्स. डायरेक्टर का जो बेसिक क्राफ्ट है वो नहीं बदला. जैसे एक्टर को फाइंडिंग ट्रूथ इन कॉन्टेक्स्ट नहीं बदला, डायरेक्टर को जो ग्रामर है, आज भी जो नए पीढ़ी के डायरेक्टर्स हैं वो कैपरा आइसेंस्टाइन या गुरुदत्त और इनकी सब बातें समझ के ग्रामर कॉन्स्टेंट रखते हैं.
और थोड़ा सा आपको अपग्रेड तो करना पड़ता है टेक्नोलॉजी के साथ, वो पोस्ट प्रोडक्शन स्टूडियो और डीओपी जो होता है कैमरामैन वो संभाल लेता है, तो डायरेक्टर का ग्रामर नहीं बदला, जो अच्छी बात है नंदिता, हंसना मत, हमारे लिए अच्छा है कि एक जो प्योरिस्ट हैं, जो राज कपूर और कैपरा और डेविड लीन को फॉलो करते हैं कि भाई सिनेमा जो है कहीं तो कॉन्स्टेंट रखो, कितना फेस चेंज करोगे। और दूसरा जो राइटर है उसका भी क्राफ्ट नहीं बदला, अ वेल मेड प्लॉट एंड स्ट्रक्चर आज भी जरूरत है, हालांकि टेलीविजन सिनेमा और अब वेब सीरीज विच इज अ मैरिज ऑफ द ग्रामर ऑफ राइटिंग बिटवीन टेलीविजन एंड सिनेमा हैज बिकम अ नेसेसरी अपग्रेड, बट ये इसमें ज्यादा तब्दीली नहीं हुई। एंड द गुड न्यूज इज दैट वी आर वर्ल्ड क्लास इन टर्म्स ऑफ टेक्नोलॉजी अपग्रेड एज फार एज सिनेमाटोग्राफी, पोस्ट प्रोडक्शन, लाइटिंग स्किल्स, बार नन। वेयर वी आर गेटिंग फॉलिंग बिहाइंड एज स्पीलबर्ग सेड कि डायनासोर तो हम एनिमेट्रॉनिक्स और सीजी कर लेंगे, कहानी इट यू मस्ट नीड अ गुड यार्न, टेल अ स्टोरी देन वरी अबाउट, वो जो सोल है, स्पाइन वगैरह सब सुथरा है, द सोल ऑफ फिल्म मेकिंग इज द स्टोरी एंड द स्क्रीन प्ले एंड देयर इज अ क्राफ्ट, जितना सही वो बैठेगा उतना दुरुस्त आपका सिनेमा होगा, उतना ही आपका फेस अच्छी तरह चेंज होगा। थैंक यू, थैंक यू, such wonderful panelists, you've heard their views, and I would ask you all to before we start the question answer session, I'd like all of you to give them all another round of applause. So when we talk about gyan, that's what you heard from all of these three. They have wonderful insights from each one of them. I will now take questions. Yes. Very good. The only good thing you've done. My question is for Dr. Akash Khurana. Yes. In the new millennium, would you say that the new age filmmaker has lost his soul, as you said? Not lost his soul. You said you're talking about the soul of cinema. So far as his social concerns are concerned, has he become now a filmmaker only for the multiplex audience? He's not really bothered about what's happening in the, you know, the darker side of society. No, so this, in fact, I have three sessions, SEC, socially economic classes. We can actually simplify and say yes, no, maybe. I would say because the population has increased, cinema literacy has increased, in absolute numbers there are more people who are actually telling stories about socially relevant themes. So to say that sabka soul mar gaya, wo nahi, bilkul nahi. In fact, look around you, we can do a list. Take a list of films, randomly, alphabetically, 5 ye, A, B, C, and see किसका सोल है किसका नहीं, और मुझे लगता है कि सोल वाली फिल्में मिलेंगी, विच इज माई प्रोएक्टिव ऑप्टिमिस्टिक थॉट एंड आई थिंक अ रियलिस्टिक बिलीफ। सो नो नो, इनफैक्ट आज इट्स दीज आर ट्रिकी टाइम्स, बट आई वुड से कि एक लिहाज से एटलीस्ट टिल फ्यू इयर्स अगो ज्यादा ऐसी कहानियां बोलने की गुंजाइश थी, मौका था, और क्योंकि प्लेटफॉर्म्स हैं, बैकर्स हैं, बहुत अच्छी अच्छी फिल्में देखी जो बिल्कुल दिल को छू जाती है, एक्सट्रीमली सोशली रेलेवेंट, वेल टोल्ड। सो मैं तो कहूँगा इन एब्सोल्यूट नंबर्स ज़्यादा सोल वाली फिल्में आज की तारीख में हैं। I'll just add one or two things. See, movies like Article 15, Newton, हाँ, ये these kind of films are showing a lot of sort of heart and soul. पर ये है ना कि थोड़ा सा एक जो है कि देर आर सर्टन थिंग्स विच आर व्हाट यू कॉल द अनकंफर्टेबल ट्रूथ ऑफ द टाइम्स। इनका जो लैंग्वेज है ना, द लैंग्वेज ऑफ दिस मूवीज आर समथिंग विच इज़ पैलेटेबल टू इट्स ऑडियंस। हाँ, तो वो मल्टीप्लेक्स का ऑडियंस के कारण
ये उतना हार्ड हिटिंग नहीं है, उसको एक स्टाइल में बना रहे हैं जिसको लोगों को पसंद आ रहा है. लेकिन इफ यू रियली लुक एट व्हाट आर द जेन्युइन प्रॉब्लम्स ऑफ द सोसाइटी राइट नाउ, जैसे फॉर इंस्टेंस ये दिस इज ये फार्मास्यूसाइड्स का एक जगह है. फार्मास्यूसाइड्स पे अभी तक कितनी बॉलीवुड की फिल्म बनी है. और से फॉर इंस्टेंस डिमोनिटाइजेशन, उसके भी 2-3 साल हो गए. इट वॉज वन ऑफ द हार्ड ट्रूथ्स ऑफ द टाइम. उस पर कितनी फिल्में बनी है. मैटरनल मोर्टेलिटी की सबसे ज़्यादा हाई रेट्स हैं, अभी नहीं बनी है. जो अच्छी फिल्में बनी है इस तरह की, वो श्याम बेनेगल ने हरी भरी बनाई थी, विच वॉज अगेन डन बाय द मिनिस्ट्री ऑफ गवर्नमेंट. तो पहले सरकारी इन्वॉल्वमेंट पे NFDC और इनके से थ्रू से ज़्यादा अच्छी फिल्में बनती थी रादर देन प्राइवेटाइजेशन. ये मुझे ऐसा लगता है. एक और बात, ये जो हमारी एसोसिएशन हिंदी स्पीकिंग इंग्लिश स्पीकिंग वालों की फेमिलियरिटी, विच इज़ नॉट अ बैड थिंग, इट हैपेंस एवरीवेयर, बॉलीवुड से है. हिंदी सिनेमा इक्वेटेड टू बॉलीवुड. बट द फैक्ट ऑफ द मैटर इज व्हेन वी से चेंजिंग फेस ऑफ इंडियन सिनेमा, वी आर नॉट सेइंग हिंदी सिनेमा. एंड इंडियन सिनेमा इज इनफैक्ट, जब 2001 में मैं पैनल में था फिकी के, जब इंडस्ट्री स्टेटस मिला हमें, जब हमारे दोस्तों ने ही बॉलीवुड टर्म कॉइन की ताकि हम भी हॉलीवुड नुमा हैं, वो मकसद और था, वो ठीक था जिसने कहा, उससे मुझे कोई आपत्ति नहीं है. बट इंडियन सिनेमा इफ यू सी इट्स स्क्यूड हाईली टुवर्ड्स वेरी ब्रिलियंट सिनेमा टेकिंग अप सोशल कॉजेस. मलयालम सिनेमा, बंगाली सिनेमा, मराठी सिनेमा टुडे इज टॉप ऑफ द पॉप्स. आई मीन आज कोई भी फिल्म देख लीजिए, और मराठी स्पेसिफिकली. तो ये जो हिंदी का जो बैलेंस स्क्यूड रहता है ना, उसमें एक थोड़ा सा नजरिया भी बदल जाता है. वी आर इन अ वेरी गुड स्पेस एज फार एज बींग अ नेशन ऑफ फिल्म मेकर्स इज कंसर्न्ड. थैंक यू. नेक्स्ट क्वेश्चन. पहले जो संगीत था फिल्मों में, हाँ. फिल्मों में जो सर पहले संगीत था काफ़ी मधुर रहता था, कई सालों तक लोग याद रखते थे. परंतु अभी संगीत यानी एक हफ्ते के बाद गाने के भी भूल जाते हैं और धुन भी भूल जाते हैं. तो इसका क्या कारण है, यानी प्रतिभाएं मर गई है? और मैंने एक और बात देखी है कि पहले शंकर जयकिशन रहते थे, पूरे एक ही फिल्म के सभी गाने वही कंपोज करते थे, हसरत जब. अभी तो 7-8 कंपोजर आ गए हैं, गायक अलग आ गए हैं, लिखने वाले अलग हैं. पहले हसरत जयपुरी और शैलेंद्र यानी वही होता था. तो उसका क्या कारण और क्या परिणाम हो रहे हैं? किससे पूछ रहे हैं आप ये? कौन आंसर कर? मैं. अच्छा, ये शंकर जयकिशन ने गड़बड़ कर दी. ठीक. बहरहाल एक्चुअली जो आंसर है वो आपके प्रश्न में ही छुपा हुआ है. आपने जो स्माइल दी थी सवाल के दौरान, उसमें आंसर था, और वो ये है, लैक ऑफ क्रिएटिव जूसेस, द प्रेशर ऑफ इकोनॉमिक्स की हिट गाना बनाना है. ये असली विलन है इस चीज का. वो इतना पैनिक कर जाते हैं प्रोड्यूसर भी कि चल यार सेफ्टी के लिए इसका भी डाल, उसका भी डाल, इसका रीमिक्स डाल, शंकर जयकिशन रीमिक्स, और इसको रैप कर दो और इसको हिंग्लिश कर दो, ताकि हर किस्म की ऑडियंस. लेकिन वो है ना, ट्राई एंड प्लीज ऑल, यू एंड बाय प्लीजिंग नन. सो या आई वुड, एंड ऑल्सो द विजन ऑफ द डायरेक्टर एंड द फिल्म मेकर, उसको संगीत की कितनी समझ है. कितना वक्त है भैया, एक उदाहरण और दूं. मेरी पहली कमर्शियल फिल्म जो बिल्कुल कमर्शियल, उस पर आसार ही नहीं थे, वो फिल्म थी आशिकी एज अ राइटर. उसमें अभी नो ऑफेंस मेंट, बट राहुल रॉय और अन्नू अग्रवाल जैसे लीड प्लेयर थे. और ये कमाल का एक्सपीरियंस था वर्कशॉप वाला, कि टी सीरीज प्रोड्यूसर थे जो म्यूजिक कंपनी है, उन्होंने एक म्यूजिक डायरेक्टर डुओ जो अवतार माने जाते थे शंकर जयकिशन के बिकॉज ऑफ देयर इंक्लिनेशन टू मेलेडी, वो नदीम श्रवण, उन्होंने और समीर लिरिसिस्ट ने 21 गाने मुझे, मेरे को राइटर रॉबिन भट्ट और डायरेक्टर महेश भट्ट के सामने रख दिए कि भट्ट साहब ये 21 गाने हैं, इसमें से आपको जो अच्छे लगते हैं वो चुनिए और उसके अराउंड एक कहानी लिख डालिए. तो हमने कंसेंसस किया, 9 गाने जो आज भी फिल्म में हैं आशिकी में, वो चुने, और एक से बढ़कर एक है. एटलीस्ट
मुझे तो सात बहुत अच्छे लगते हैं। अब उन नौ गाने में क्या करें? तो महेश ने कहा कि भैया द ओनली थिंग दैट आई नो इज माई ओन स्टोरी। तो उस 15 साल का था, एक उनकी गर्लफ्रेंड थी 14 साल की, और उन्होंने कहा मैं अपनी कहानी लिख डालता हूँ, जहाँ जहाँ आप लोग राइटर समझोगे वहाँ डायलॉग्स वगैरह पूरा लिखो आप। और उन दिनों ये नहीं था फोनेटिक्स लैपटॉप, बस टैक्सी में घूम के पैड पे लिखते रहते थे हिंदी में। और हिंदी कहाँ से सीखी? थिएटर से। बहरहाल वो हमारा, हम तो फिल्म स्कूल गए नहीं, ये एलिटिस्ट है, NSD की है। सो हम लिखते थे और लगता था यार ये गाना ये ऐसे मतलब ये करेक्ट है। और शुरू में क्या करें, एक गाना बज गया तो बोले ठीक है जो टाइटल सीक्वेंस है उसमें डाल दो, जिसमें आशिकी लव्स आता था, वो कहानी बन गई। वो फिल्म इस स्टार कास्ट के बावजूद संगीत की वजह से, मैं अपने आप को क्रेडिट नहीं लेता, हालांकि 50 हफ्ते चली, दैट लॉन्च्ड माय करियर एज अ स्क्रीन प्ले राइटर। सो नेक्स्ट क्वेश्चन। सो नॉट फॉर मी बट आई एम सेइंग कोलैबोरेटिवली दैट इज द कॉन्ट्रीब्यूशन ऑफ म्यूजिक। व्हाट्स सर, आई वांट टू आस्क फ्रॉम Mr. Akash Khurana as well as Mr. Vikash Khurana, what's your message for the new age directors? The not new age means those who are already in the industry, but the students who are really studying to become a film director, those who are already in the film schools. Thank you. Please, do bole. You're the panelist. I'm just the timekeeper. Main ye across the board ye deta hun, not only for filmmaking, for any career choice. The best thing, the best choice, and you might have made the wrong choice. I'm not a pessimist. People aspiring to filmmaking might have made the wrong choice. But the acid test for that correctness of that choice is what is known as jugalbandi in classical music. One, you must be very passionate about it. Ki laga ki kamaal hai, yahi meri zindagi hai. Utna passion. Wo to sab mein tha shuru mein, ki bhaiya film dekhi, mujhe us duniya mein jana hai. जो दूसरा प्रॉब्लम है, यू हैव टू बी वेरी गुड एट इट। हाँ जी, हाँ, बट आई एम सेइंग दिस अप्लाइज टू फिल्म मेकिंग एज वेल। आर यू पैशनेट अबाउट फिल्म मेकिंग? इफ द आंसर इज येस, हाउ पैशनेट? अ लॉट, श्योर। आर यू गुड एट इट? इफ पैशन है एंड कॉम्पिटेंस नहीं है, and the journey will tell you how good you are, you do your reality check. If you fit the bill on these two aspects, that's my advice. Follow your dream and you will deliver. But yes, you must learn the craft. Whatever you do, you, well, there are institutes, there are experiences that you can go through. No, if there are not enough and the fees are prohibitive, make your own film, like I just told you. Test it. This focus group, each one of you make a film now today, if you are interested, show it to your contemporaries and your friends. Kaisi lagi meri picture? That's you. Shuruaat wahi se karo na. Ye jo hum log formality ka issue banate hain, nahi hai. Ya apprentice ban jao. Kisi film maker ka apprentice, humko school nahi jana, hum on the job action learning seekhenge. To seekhiye. To isme theory to hai nahi. Aur usme se kitne banenge, but yahi hai. Lage raho, it's a struggle. There is film making is not easy. So passion to bahut hai logon ka, karne ki kshamta honi chahiye, aur follow your dream and you'll do it. I'll take one last question now. Somebody from the back. Yes. All right, okay. सर, मैं प्रश्न नहीं पूछ रहा हूँ, सिर्फ दो छोटे से संस्मरण कहकर आपका धन्यवाद करना चाहता हूँ। सुष्मिता जी, आपने बहुत सारा काम किया, बहुत कुछ भूमिकाओं में थोड़ी सी ओवर एक्टिंग भी लगी, वो भूमिकाएं उस प्रकार की होंगी, मतलब मैं ये नहीं कहती जी, मैंने खुद ही बोला। हाँ, तो वो भूमिकाएं वैसी, लेकिन आज भी मैं जिस सुष्मिता को आज भी जिसकी कमी महसूस कर रहा, वो थी जो करमचंद से बहुत भोलेपन के साथ कहती थी सर यू आर जीनियस, उसको आज भी खो रहा हूँ कहीं। और तो आप ऐसा कोई रोल सीरियल में भले ही बिना पैसे लिए कीजिए, मगर कीजिए। और थैंक यू, ज़रूर ज़रूर, थैंक यू मैडम। और आकाश जी,
मुझे सारांश फिल्म में पूरी फिल्म में सिर्फ एक दृश्य याद है जब अनुपम खेर आके कहते हैं देर इज नो होप फॉर दिस कंट्री, तो आप कहते हैं कि सर मैं आपका विद्यार्थी था और आप ही से मैंने सीखा था स्टिल देयर इज अ होप, तो ये सीन पूरी फिल्म में याद रहा। धन्यवाद आज के लिए, वो सीन बहुत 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 धन्यवाद। Thank you, everyone. We've come to the end of this great session. Another round of applause to these lovely panelists. Thank you, Susmita, Avijit, and Akash. Lovely having you here. Thank you.